यह है। तो गाइस देखिए, ये है उसका क्लच वेट, यानी कि क्लच लाइनर उसको बोलते हैं। तो गाइस देखिए, कंपनी का लाइनर का प्राइस क्या है, तो पूरी उसकी MRP है, पूरा उसकी प्राइस है 1123। आप देख सकते हो। तो गाइस देखिए, जब आप पुली चेंज करते तो गाइस देखिए, ये वेट है यानी कि क्लच लाइनर भी उसको चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि ये लाइनर का काम यही है कि आपकी गाड़ी जब स्पीड नहीं लेती और दब जाती है तो आपको ये उसका लाइनर है वो चेंज कर देना चाहिए। तो गाइस देखिए, ये कंपनी का जेन्युइन होंडा का लाइनर है, आप देख सकते हो, और उसकी प्राइस है 1100 रुपये पूरी। ये तीन जो वेट, उसको वेट भी बोलते हो, और उसको कुछ मैकेनिक भाइयों है वो क्लच लाइनर भी बोलते हो, और कंपनी उसको वेट बोलती है। तो भाई देखिए, ये है उसका लाइनर। तो भाई देखिए, जब आप पुली न्यू चेंज करते हो तो ये उसका लाइनर भी चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि आपको अच्छे से रिजल्ट मिले। तो भाई देखिए, ये कंपनी का जेन्युइन क्लच वेट है। जब आप पूरी पुली फिटिंग करते वक्त उसको भी आपको चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें कोई दिक्कत ना आए और आपकी गाड़ी अच्छे से पिकअप, देखिए अच्छे से पिकअप ले। तो गाइस देखिए, ये है होंडा कंपनी का जेन्युइन क्लच लाइनर यानी कि वेट। उसके बाद गाइस देखिए, मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये लाइनर के बारे में मैंने आपको दिखा दिया। जब आपकी गाड़ी पिकअप नहीं लेती तो ये क्लच वेट आपको चेंज कर देना चाहिए। तो देखिए, ये है उसका क्लच वेट। तो गाइज, हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो हम